ये लो मैडम, आपकी मेडिसिन। तभी लड़की कितने पैसे हुए आपके? तभी लड़की 150 रुपए। तभी लड़की ये तो सिर्फ 40 रुपए है। 150 रुपए बोले हैं। तभी लड़की मैं आके दे जाती हूं ना आपको पैसे। तभी लड़की एक काम करो, मेडिसिन भी बाद में ही लेकर जाना, निकलो। तभी लड़की दीदी मेरी मजबूरी है, मेरे दवाई दे दो, मैं आपको पूरे पैसे दे दूंगी शाम को। तभी लड़का सुनिए, आप इसको इसकी मेडिसिन दे दीजिए, मैं आपको इसके पैसे दे दूंगा। तभी लड़की भैया जानते नहीं इन लोगों को। तभी लड़का किसी की भी मजबूरी हो सकती है। तभी लड़की धन्यवाद भैया। तभी लड़का एक प्लेट छोले भटूरे लगाना। तभी लड़की हाँ भैया, आपको कैसे भूल सकती हूँ मैं, आपने तो उस दिन दवाई दिलकर मेरे बहुत बड़ी मदद कर दी थी। तभी जो हुआ उससे पहले बेटा मुझे इग्नोर मत करना, तुम्हारे सारे सपने पूरे होंगे, लेकिन उससे पहले तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में मुझे प्रणाम करना होगा। अगर उस दिन तुम्हारा भाई ना होता तो तभी लड़क भैया आप ना मुझे आईआईटी कॉलेज छोड़ देंगे क्या? तभी लड़का हाँ छोड़ देंगे। तभी लड़का मैंने ने आज पर्स पकड़ा, नहीं भूल गया, और मेरा जाना बहुत जरूरी है। तभी मेरा एमबीएसएससी का एग्जाम है। तभी लड़का क्या आपका एमबीएसएससी का पेपर है? मेरे बहन का भी एग्जाम था, ये देखो। तभी लड़का अगर उस दिन तुम्हारे भाई ने मेरी मदद न की होती तो मैं एग्जाम नहीं दे पाता।